ये कहावत तो आपने सुनी होगी कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। यह आमतौर पर इस्तेमाल होती है, लेकिन इसके पीछे छुपा है एक दिलचस्प तथ्य। बंदर जो शाकाहारी होते हैं अदरक के तीखे स्वाद को पसंद नहीं करते, जबकि यह हमारे स्वास्थ्य के लिए एक अमूल्य रत्न है। आयुर्वेद में अदरक को एक संजीवनी के रूप में माना गया है, जो शरीर के लिए कई तरह के लाभ प्रदान करता है। अदरक न केवल हमारी पाचन क्रिया को बेहतर बनाती है, बल्कि यह सर्दी, जुकाम और खांसी का भी रामबाण इलाज है। इसके अलावा अदरक गठिया के दर्द को कम करने और हृदय स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने में मदद करता है। अगर आप वजन घटाना चाहते हैं या पीरियड्स के दर्द से राहत पाना चाहते हैं तो अदरक का सेवन फायदेमंद हो सकता है।